પોશિયા તેની પત્ની રિંકલ દ્વારા વિદ્યાર્થીઓને વાલીઓને ભડકવાનો પ્રયાસ હોવાનું સામે આવે છે વિરોધ કરતા બાળકો બસ એક જ માંગણી કરે છે કે અમને કલ્પેશ સરને પાછા લાવો નહીં તો અમારું ભણવાનું બંધ થઈ જશે વિદ્યાર્થીઓને વાલીઓમાં આચાર્ય કલ્પેશ પટેલની બદલીને લઈને આક્રોશ જોવા મળી રહ્યો છે ફરીથી શાળામાં આચાર્ય તરીકે લાવવામાં આવે સૂત્રોચ્ચારો થઈ રહ્યા છે શિક્ષણમંત્રી પ્રફુલ પાંસેરા વિરુદ્ધ પણ સૂત્રોચ્ચારો થઈ રહ્યા છે હવે આ બદલી પાછળ નગર શિક્ષણ સમિતિ શાળા ત્રણસો માં તાજેતરમાં બહાર આવેલા બોગસ ગાર્ડ પ્રકરણ પાલિકાને ઠગવાના કૌભાંડનો મુદ્દો જવાબદાર હોવાનું પણ સામે આવે છે જોકે બે આરોપીઓની ધરપકડ થઈ છે હવે એની તપાસ પણ શરૂ છે પરંતુ તપાસમાં કોઈ ગોબાચારી ન થાય એ માટે આચાર્ય કલ્પેશ પટેલને બીજી શાળામાં બદલી કરાયા હોવાનું જાણવા મળી રહ્યું છે વિરોધ સામે વિદ્યાર્થીઓ કા કે ડિમાન્ડ જોર વિદ્યાકા અ दो तो तीन दिन पहले लस्कणा पुलिस स्टेशन में एक फरियाद दाखिल हुई थी फॉर्जरी की जिसमें जो मुख्य आरोपी है उसका नाम कालू पोसिया है जिसके तहत हमने बीएनएस की धारा तीन के तहत फरियाद दाखिल की फॉर्जरी की इसमें मामला ये था कि इन्होंने फर्जी डॉक्यूमेंट फेक डॉक्यूमेंट्स बना के और पगार का जो बिल है उसको पगार का बिल को फेक उभा करके और एस एम सी की तरफ से पेमेंट रखवाया था सिक्योरिटी गार्ड टोटल तीन रखने थे इन्होंने सिर्फ एक सिक्योरिटी गार्ड रखा था और उस एक सिक्योरिटी गार्ड की जगह तीन का सिग्नेचर करके पगार का वाउचर बना के और पैसे लिए टोटल तीन लाख सत्तर हज़ार का फॉर्जरी का मामला है ये पूरा आ, इसमें जो मुख्य आरोपी है वो कालू पोसिया है इस कालू पोसिया के अगेंस्ट में हमने फरियाद दाखिल करके इसको अरेस्ट किया और ये फिलहाल रिमांड पे है आ, अभी ये पता चला है कि इसने कुछ अपनी अपनी वाइफ रिंकल जो है इसकी वाइफ रिंकल उस रिंकल के को लेके इसने वहाँ पे बच्चों को बहला फुसला के और वहाँ के वालियों को बहला फुसला के वहाँ रोड स्कूल के बाहर बैठ गए बच्चे मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये एक आरोपी है और ये आरोपी अभी फिलहाल रिमांड पे है और इस पर कानून कायदेसर कार्रवाई होगी और इस पर हम कड़क कार्रवाई करेंगे इसका पहले भी गुनाहित इतिहास है और इस गुनाहित इतिहास को ध्यान में रखते हुए हम इस पे कार्यवाही करेंगे सर इसमें बच्चों का जो उपयोग किया गया है आपके हमसे खींचा है मामला और बच्चों का उपयोग होना चाहिए नहीं ये बहुत ही गंभीर मामला है बच्चों का उपयोग बिल्कुल नहीं होना चाहिए बच्चे एक सोर्स नहीं है जिससे आप अपना प्रदर्शन दिखाएं आपको अगर प्रदर्शन दिखाना है आप पुलिस स्टेशन आए रजुआत करें ए सी पी डीसी पी सबसे मिले हम यहाँ बैठे हैं आपको कुछ भी रजुआत है आप हमारे पास आए लेकिन बच्चों को एक हथियार बनाना बहुत ही गंभीर अपराध है हम इस पर कड़क कार्यवाही करेंगे और जो भी इसमें सूत्रधार हैं जो भी ऐसा सोचते हैं कि बच्चों को आगे करने से वो बच जाएंगे वो ऐसा नहीं होगा